और मैंने सोचा कि आप लोगों को ये एम्पलीफायर थोड़ा अनबॉक्सिंग करके मतलब एकदम इंटरनली दिखा दूं कि इंटरनली इसका पार्ट क्या क्या है क्या ना है, वो थोड़ा दिखा दूं। तो ये मैंने खोल के रखा है, तो अभी निकालते हैं दोस्तों। देख सकते हैं आप लोग, ये रहा। इसको रख देते हैं साइड में, अभी दिखते हैं। चलो, मुझे इसके बारे में ठीक से नहीं पता, फिर भी मैं बताने की कोशिश करता हूँ कि क्या क्या है इसमें और नहीं है इंटरनली पार्ट। तो मुझे तो अभी जो पता है वही बता रहा हूँ दोस्तों। ये है इसका मेन ट्रांसफार्मर, ठीक है। जो इसमें लाइन जो आ रहा है ना, वो इसमें से होके वोल्टेज बढ़ा के एम्पलीफाई करके मतलब वोल्टेज बढ़ा के दे रहा है, ठीक है। और ये है इसका आउटपुट ट्रांसफार्मर, इसमें से ही पूरा लाइन निकलेगा, इसमें से ही पूरा लाइन निकलेगा। इधर है, और नीचे जो वोल्ट वाला और ओम वाला लाइन है इस यहाँ से ही निकलेगा। और ये है इसका सामने वाला प्लेट का जो वॉल्यूम होता है ना, उसका सब कुछ ये देखो, देख सकते हैं। और ये है इसका आईसी वगैरह। तो ये तो पूरा ढक के रखा है। देखो देखो दोस्तों, एकदम धूल जमा, ये देखो धूल गिरा है। पूरा एकदम इसका हीट सिंक भी बहुत तगड़ा है, ठीक है। और साइड से दिखाने की कोशिश करता हूँ मैं। ये देखो आईसी वगैरह क्या लिखा है यहाँ पर, LE प्लस 5%, E5 5 वाट। तो एक आईसी शायद 5 वाट का होगा, 5 वाट का तो नहीं, शायद 100 वाट का हो सकता है। ब्रिज करके या फिर कुछ करके वाटेज बढ़ाया होगा। इसका अंदर से दिखाने की कोशिश नहीं हो पा रहा है दोस्तों, अंदर से नहीं दिखा पाऊंगा मैं क्योंकि नहीं हो रहा है। और ये शायद इसका कैपेसिटर है या फिर ब्रिज करके लगाया हुआ है, जो भी बोल सकते हैं। यह है इसका सॉफ्ट स्टार्टर, और उनको फोकस नहीं ले रहा है। यह है इसका सॉफ्ट स्टार्टर जितना मुझे पता है। और ये शायद ये क्या हो सकता है, ये वाला मुझे नहीं पता है दोस्तों। और जो काम करता है वो अगर वीडियो देख रहे हैं तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि यहाँ पर क्या क्या लगा हुआ है। ये देखो सारा चीज़ मैं दिखा रहा हूँ दोस्तों। ओरिजिनल का ये एक खासियत है। एक और इंटरनली पार्ट में आपको बोल रहा हूँ, ओरिजिनल कैसे पहचाने। जो इसका मेन जो ट्रांसफार्मर होगा ना, ये ट्रांसफार्मर से आउटपुट ट्रांसफार्मर छोटा होगा, ठीक है। जो कॉपी वाला एम्पलीफायर होता है वो मैंने कुछ देखा है, मैंने ही देखा है। वो ये मेन ट्रांसफार्मर मतलब ये आउटपुट ट्रांसफार्मर जितना होगा, इसका मेन ट्रांसफार्मर भी उतना ही होगा, ठीक है। मतलब अगर इसका साइज अगर इतना है, ठीक है, तो मेन ट्रांसफार्मर का साइज भी इतना ही होगा, बड़ा नहीं होगा। और मैं इसका साइज में आपको कैसे दिखाने की कोशिश करूं, चलो यहाँ से करते हैं। यहाँ से यह है इसका मेन, ठीक है। यहाँ से ये वाला जो मेन पोर्शन है, यहाँ से हो गया इतना तक, ठीक है। और यहाँ से माप लेते हैं। ये देखो बहुत ही ज़्यादा बड़ा है दोस्तों। और इसका ये बैठा हुआ भी एकदम सीधा है, और ये चौड़ा करके बैठा है, मतलब इस साइड से बैठा है, इसलिए थोड़ा बड़ा दिख रहा है। तो दोस्तों अभी इसको ओपन करके साउंड टेस्ट करने की कोशिश करूँगा मैं, तो देखते रहिए कैसे बचता है।